ये देखो व्हाट्सअप गाइस, मैं हूं मैक नियाजी और आज के इस वीडियो में मैं अनबॉक्स करने वाला हूं OnePlus 5 और ये है उसका रिटेल बॉक्स। मैंने इस डिवाइस को परचेज किया था OnePlus के स्टोर से। DLF मॉल ऑफ इंडिया नोएडा में सिचुएटेड है, वहां पे इसकी सेल हुई थी पहली, उसी में मैंने इसको परचेज किया है। रिटेल यूनिट है, 128 गीगाबाइट वाला वर्जन है, मिडनाइट ब्लैक में है। तो देख लेते हैं बॉक्स पे क्या क्या लिखा हुआ है। यहाँ पे ऊपर की तरफ आपको देखने को मिलता है 5, साइड में लिखा है OnePlus 5T, ऊपर की दोनों साइड पे कुछ नहीं है। यहाँ पे भी लिखा है OnePlus 5T। बैक साइड पे हम आएंगे तो यहाँ पे मिलेगा हमको इसका मॉडल नंबर OnePlus A5010, मिडनाइट ब्लैक कलर है, 128 गीगाबाइट की इसकी स्टोरेज है। सार वैल्यू मैं बता देता हूँ, 1.410 वाट पर केजी एट 1 ग्राम हेड के लिए है, 0.510 वाट पर केजी एट 1 ग्राम बॉडी के लिए है। मैन्युफैक्चरिंग डेट है 10 नवंबर 2017, डिजाइन बाय OnePlus, असेंबल्ड इन इंडिया। प्राइस हम देख लेते हैं, यहाँ पे मेंशन है 37,999। तो ये बॉक्स है, अब हम इसको ओपन कर लेते हैं और देखते हैं हमको इसके अंदर क्या क्या चीजें मिलती हैं। तो बॉक्स को ओपन करने के बाद हमें सबसे पहले मिलता है हमारा ये डिवाइस। इसको रख लेते हैं साइड में। एक बैक केस इसमें दिया है स्प्रिंगली, ठीक है, ये सिलिकॉन वाला बैक केस है, ब्लैक कलर का ही केस है। और इसके अलावा हमें मिलती है क्विक स्टार्ट गाइड, यहाँ पे सेफ्टी इंफॉर्मेशन मिलती है और ये सिम इजेक्टर टूल मिलता है। ये डैश चार्जिंग केबल जो कि है USB टाइप C, ये डैश चार्जर जो कि एक बहुत फास्ट चार्जर टेक्नोलॉजी है, डैश चार्जिंग टेक्नोलॉजी जिसको बोलते हैं। 5 वोल्ट पर 4 एम्पियर का, यानी कि टोटल जो कैपेसिटी बनेगी वो जाके 20 वाट्स की बनेगी। तो ये है हमारा डिवाइस। मैं आपको इसका एक फिजिकल ओवरव्यू दे देता हूँ। ऊपर की तरफ कुछ भी नहीं दिया है। साइड में, राइट साइड में आपको मिलता है यहाँ पे ये सिम ट्रे, और सिम ट्रे के नीचे है यहाँ पे पावर अनलॉक और लॉक बटन। नीचे की तरफ आपको मिलता है 3.5 मिलीमीटर का ऑडियो जैक। उसके पास में है ये USB-C टाइप पोर्ट और उसके साथ में लगा हुआ है ये सिंगल स्पीकर ग्रिल। और यहाँ पे लेफ्ट साइड में आपको मिलता है वॉल्यूम रॉकर और उसके ऊपर दिया हुआ है ये टॉगल स्विच जिसको आप अपने नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग सेट कर सकते हैं। ये एंटीना बैंड है जो आपको बहुत क्लियरली दिख जाएंगे। बैक की तरफ आपको मिलता है डुअल कैमरा जो कि है 16+20 मेगापिक्सल। इस सेटअप में आपको अब जो डिफरेंस देखने को मिलेगा वो ये कि इसमें टेलीफोटो लेंस नहीं मिलेगा। दोनों के जो अपर्चर हैं वो सेम है, f1.7 के। उसके बाद आपको मिलता है सेकेंडरी नॉइस कैंसिलेशन माइक, LED फ्लैश है और ये एंटीना बैंड्स दिए हुए हैं। नीचे की तरफ आपको NFC का लोगो दिया हुआ है, कुछ इन्फॉर्मेशन है, OnePlus का लोगो है और ये फिंगरप्रिंट स्कैनर है जो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये है फिंगरप्रिंट स्कैनर, उसके नीचे लोगो है, यहाँ पे कुछ इन्फॉर्मेशन दी हुई है डिवाइस की। तो ये डिवाइस का फिजिकल ओवरव्यू है। अब हम इसको ओपन कर लेते हैं और ओपन करके इसको सेट कर लेते हैं। फ्रंट की तरफ आपको मिलता है ये 6 इंचेस का स्क्रीन, 16 मेगापिक्सल का कैमरा, ईयरपीस और सेंसर है वहाँ पे। इस डिवाइस में आपको जो नई चीज़ देखने को मिलेगी वो ये है कि इसमें फेस अनलॉक भी दिया हुआ है। यहाँ पे लिखा है लेट्स ट्राई फेस अनलॉक। तो मैं इसको सेट कर लेता हूँ और फिर देखते हैं कैसा वर्क करेगा। तो ये डिवाइस बूट हो चुका है और बूट होने के बाद मैं आपको दिखा देता हूँ कि हमें आउट ऑफ द बॉक्स कितनी यूज़र अवेलेबल मेमोरी मिलती है। तो 128 गीगाबाइट्स वाले वर्जन में आपको 111 गीगाबाइट मेमोरी मिलती है जिसमें कि 718 MB यूज़ है। और जैसे कि आप लोगों ने देखा होगा कि यहाँ पे अब आपको ये जो कैपेसिटिव बटन नहीं मिलेंगे, इसकी जगह पे अब ये ऑन स्क्रीन नेविगेशन बटन मिलेंगे। एंड्रॉयड का वर्जन आपको मिलता है 7.1.1 नूगट। जो सिक्योरिटी पैच है वो है अक्टूबर 2017 का। रैम आपको मिलती है 8 गीगाबाइट की, क्योंकि ये 128 गीगाबाइट और 8 गीगाबाइट वाला वर्जन है। इसके अलावा मैं आपको दिखाता हूँ कि इसकी रिंगटोन की जो साउंड है वो कितनी है। तो ये एक ग्लिम्स है, मैं आपको एक म्यूजिक भी प्ले करके सुना दूंगा कि कितना लाउड इसका स्पीकर है। प्ले कर लेते हैं सॉन्ग को। म्यूजिक यहाँ पे जो आप देख सकते हैं मैक्स पे है। यहाँ पे सिंगल स्पीकर है। It's like I woke up from a nightmare. It's like I woke up from a nightmare. It's like I woke up from
जो इसका यूज़र इंटरफेस आप देख सकते हैं, बिल्कुल भी कोई ब्लोटवेयर इसमें दिया हुआ नहीं है। तो इस डिवाइस में मैंने अपने सिम इंस्टॉल कर लिए हैं और इंस्टॉल करने के बाद आप देख सकते हैं मेरे फर्स्ट सिम स्लॉट में जियो का सिम है और यहाँ पे वोल्टी दिखा रहा है और ये प्ले स्टोर का अपडेट यहाँ पे दिखा रहा है और एक सिस्टम अपडेट भी आ गया है जो कि है ऑक्सीजन ओएस का अपडेट है 4.5.7 आई थिंक, या जो भी है वो एक अपडेट भी आ गया है इस पर। इसके अलावा आप जेस्चर में जाके कई सारी सेटिंग्स को भी इनेबल कर सकते हैं, जैसे कि मैं आपको दिखा दूं। सेटिंग्स में आप जाएंगे तो सेटिंग्स में जाने के बाद पहली बात तो आप यहाँ पे कई सारे कस्टमाइजेशन आपको ऑक्सीजन ओएस में देखने को मिल जाएंगे। तो बटन्स में जाके आप यहाँ पे स्वैप बटन्स भी कर सकते हैं कि अब देखिए ये जो बैक बटन था वो इधर की जगह इधर आ गया। अगर आप इसको ऑफ कर देंगे तो वहाँ पे बैक बटन का जो डिज़ाइन है वो चेंज हो जाएगा। नेविगेशन बार हाइड हो जाएगा और लॉन्ग प्रेस पे आप एक्शन को सेट कर सकते हैं, डबल टैप के एक्शन को सेट कर सकते हैं, लॉन्ग प्रेस एक्शन सेट कर सकते हैं। बहुत सारे कस्टमाइजेशन आपको इसमें देखने को मिल जाएंगे। इसके अलावा जेस्चर्स में आप जाएंगे तो आपको स्वाइप फिंगरप्रिंट नोटिफिकेशन मिल जाएगा, जैसे कि ये मैंने कर दिया है। तो अब आप जो फिंगरप्रिंट पे स्वाइप करेंगे तो ये नोटिफिकेशन दिखाने लगेगा, जैसे कि आप देख सकते हैं। उसके अलावा लॉन्ग प्रेस टू टेक अ फोटो ये ऑप्शन मिल जाएगा आपको। फ्लिप टू म्यूट का ऑप्शन मिल जाएगा, यानी कि अगर कोई कॉल आ रही है और आप अपने डिवाइस को फ्लिप कर देंगे तो वो म्यूट हो जाएगी। उसके अलावा 3 फिंगर स्क्रीनशॉट, यानी कि आप 3 फिंगर को स्वाइप करेंगे तो वो स्क्रीनशॉट कैप्चर कर लेगा, वो ऑप्शन भी है। डबल टैप टू वेक है, म्यूज़िक कंट्रोल। उसके अलावा जेस्चर्स और भी हैं कि वो ड्रॉ करने पे आप एप्लीकेशन को सेट कर सकते हैं, वी ड्रॉ करने के साथ कोई एप्लीकेशन को सेट कर सकते हैं, SMW उसी तरीके से आप सेट कर सकते हैं। तो बहुत सारे कस्टमाइजेशन आपको ऑक्सीजन ओएस में देखने को मिल जाते हैं, ये एक बहुत अच्छी बात है। फॉन्ट्स भी आप इसमें चेंज कर सकते हैं। इस टाइम इसमें आई थिंक 2 फॉन्ट्स हैं, वो ये है, एक रोबोटो और दूसरा OnePlus का स्लेट। ये 2 फॉन्ट इसमें अवेलेबल है। अभी मैंने स्लेट लगाया हुआ है तो आप उसको चेंज कर सकते हैं। और इसके अलावा डिस्प्ले में जो है वो अडाप्टिव ब्राइटनेस दी हुई है, इसको ऑन कर लेते हैं। नाइट मोड भी है, नाइट मोड में आप जाके इसको टर्न ऑन ऑटोमेटिकली पे सेट कर सकते हैं। और उसके अलावा आप इसको अपने अकॉर्डिंग सेट भी कर सकते हैं कितने टाइम से कितने टाइम तक आप इसको लगाना चाहते हैं। और थीम का सपोर्ट भी आपको देखने को मिलता है, लाइट, डार्क और डिफ़ॉल्ट थीम। डिफ़ॉल्ट में अभी वाइट वाली लगी है, आप इसको डार्क थीम पे भी सेट कर सकते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं अब जो है ये डार्क थीम सेट हो गई है। LED नोटिफिकेशन की लाइट को भी आप अपने अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हैं यहाँ पे जाके कि डिफ़ॉल्ट में कौन सी रहना है, बैटरी फुल पे कौन सी रखना है, बैटरी चार्जिंग पे, लो बैटरी पे कैसी, तो वो सारी आप अपने अकॉर्डिंग सेट कर सकते हैं। स्क्रीन सेवर का ऑप्शन है, एम्बियंट डिस्प्ले का ऑप्शन है, ऑटो रोटेट स्क्रीन और डिस्प्ले का साइज़ आप छोटा या बड़ा कर सकते हो। एक्सेंट कलर में आप देख सकते हैं कौन सा आप रखना चाह रहे हो। अभी ब्लू लगा हुआ है डिफ़ॉल्ट पे, आप इस एक्सेंट कलर को चेंज भी कर सकते हो। तो देयर आर लॉट्स ऑफ कस्टमाइजेशन। ऑक्सीजन ओएस का ये बहुत एक स्ट्रॉन्ग पॉइंट है कि आपको इसमें कस्टमाइजेशन बहुत सारे देखने को मिल जाते हैं। डबल टैप टू वेकअप कर सकते हैं, डबल टैप टू शट भी कर सकते हैं स्क्रीन को। सो दैट्स इट गाइज, उम्मीद करता हूँ आपको ये मेरा छोटा सा रिव्यू बहुत पसंद आया होगा। और अगर ऐसा है तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को जिसका नाम है मैक नियाज़। और मैं फ्यूचर में आपके लिए ऐसे ही इंटरेस्टिंग से टेक से रिलेटेड वीडियोस लाता रहूँगा। सो स्टे ट्यून्ड फॉर दैट और मिलिए आप मुझसे मेरे नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन टेक केयर ऑफ योरसेल्फ एंड बाय बाय। Pokemon, gotta catch 'em all you and me. I know it's my destiny. Pokemon, oh, you're my best friend. In a world we must defeat.